ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਲਾਈ ਮੋਗੇ ਵਾਲਿਓ ਆਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਦੇਖਣੀ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਕੰਪਨੀ ਛੇੜਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਦਮਖਮ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜੈਕਾਰੇ ਵੀ ਲਾਉਣੇ ਆ ਤੇ ਨਾਰੇ ਵੀ ਲਾਉਣੇ ਆ ਸਾਥ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਦੇਣਾ ਪੂਰੇ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਸੋਨਿਹਾ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਯਾਰ ਪਿੱਛੇ ਨੌਜਵਾਨ ਪਿੱਛੇ ਚੁੱਪ ਕਰੇ ਕਿਉਂ ਬੈਠੇ ਐ ਨਹੀਂ ਸਵਾਦ ਆਉਣਾ ਯਾਰ ਦਿੱਲੀ ਬੈਠੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਹਲੇ ਜਿਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾਗਦੇ ਨੇ ਜ਼ਮੀਰਾਂ ਹਲੇ ਜਿਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਦੱਬਣਾ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਬੋਲੇ ਸੋਨਿਹਾ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਏਕਤਾ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਮੁਰਦਾਬਾਦ ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਵਿਚਾਰਾਂ ਬਹੁਤ ਹੋਈਆਂ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣਾ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰਿਤ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਭਲੀ ਭਾਂਤ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਮਸਲਾ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਾਲੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਮਾਨਸਿਕਤਾ ਹੈ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹਲੇ ਫਸੀ ਖੜੀ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਤਕਰੀਬਨ ਬਹੁਤ ਪਿੰਡਾਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ 10-10 ਹਜ਼ਾਰ ਆਬਾਦੀ ਦੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਜਿੱਥੇ 5-5 ਹਜ਼ਾਰ ਵੋਟ ਆ ਪਿੰਡਾਂ ਦੀ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਪਿੰਡੋਂ ਇੱਕ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਦੋ ਜਾਣੇ ਆ ਬਹੁਤੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਤਾਂ ਯਾਰ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਮੋਰਚਾ ਕਿਵੇਂ ਜਿੱਤਾਂਗੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਦਿਓ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਇਹ ਸੰਘੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਇਹ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਇਹਦੀ ਅੱਖ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਕੱਲੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਇਕੱਲਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੜੱਪਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਇਹ ਚਾਰ ਚਪੇਰੋਂ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸੱਭਿਅਤਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਉਸ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ ਕਦੇ ਸਾਡੇ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਹੱਕ ਮਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਦੇ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਦੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਹੁਣੇ ਰੌਲਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਹੈ ਉਹਦੀਆਂ ਸੈਨਟ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਹੈ ਬਨਾਰਸ ਤੋਂ ਲਿਆ ਕੇ ਲਾਇਆ ਗਿਆ ਰਾਜਕੁਮਾਰ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਆਰਐਸਐਸ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਨੇ ਸੈਨਟ ਦੀਆਂ ਕਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨਾਮਜ਼ਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੇਂਦਰ ਇੱਕ ਮਤਾ ਲੈ ਕੇ ਆਊਗੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਹੈ ਇਹ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਕੜੀ ਬਚਦੀ ਆ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਹੈ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਕੋਲੋਂ ਖੋਹੀ ਗਈ ਤਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਦਾਅਵਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ ਨੂੰ ਉਜਾੜ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਠਾ ਕੇ ਤਬਾਹ ਕਰਕੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਸਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਾਅਵਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਖਾਰਜ ਹੋ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਭੁੱਲ ਜਾਈਏ ਕਿ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਕਦੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਮਿਲੂਗਾ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਹਮਲੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਤੋੜਿਆ ਮਰੋੜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਰ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਬਜ਼ੇ ਕਰ ਲਏ ਨੇ ਚਾਹੇ ਸਾਡੇ ਵਿਦਿਅਕ ਅਦਾਰੇ ਹੋਣ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਹੋਣ ਕਾਲਜ ਹੋਣ ਸਕੂਲ ਹੋਣ ਚਾਹੇ ਸਾਡੀਆਂ ਧਾਰਮਿਕ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਹੋਣ ਸਾਡੀਆਂ ਸਨਮਾਨ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਵੜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਔਰ ਐਵੇਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ
कि कदे साडियां इतिहासक जिहड़ियां इमारतां ने उन्हां नूं ढाया जा रहा है। चमकौर दी कच्ची गली नूं खत्म कर दिता गया, आनंदपुर साहब दे किले नूं खत्म कर दिता गया, सरहंद दी नींह नूं खत्म कर दिता गया, ठंडे बुरज नूं खत्म कर दिता गया, जिन्नियां दर्शनी ड्योड़ियां ढाईयां जा रहियां ने, जिन्ने इतिहासक बुंगे सी उन्हां नूं खत्म कर दिता गया। एक गल ध्यान च रखियो, जदों किसे कौम दा खात्मा हुंदा है, कोई कौम तबाह हुंदी है, सब तो पहला उस कौम दे इतिहास नूं मारिया जांदा है, उस कौम दे इतिहास नूं बदलिया जांदा है। साडा इतिहास किताबां दे विचों ही बदलिया जा रहा है, ते साडा इतिहास जिहड़ा अखां दे सामने दिखण वाला इतिहास सीगा उहनूं हौली हौली इह ढाया जा रहा है। इस करके केरा असीं नवीनीकरण कर रहे हैं, इह पुराना हो गया, यह हम सही नहीं है, डिग सकता है, सो नवा बनाया जा रहा है। यूरप के मुल्कों की गल कर लो, बाहरले मुल्कों की गल कर लो, उन्होंने को 10,000 साल पुराना इतिहास सांभिया है, कोई माड़ी मोटी सूई भी हो भी सांभ के रखते हैं, तो साडा इतिहास 500 साल पुराना है, तो उसे भी खत्म करने लगे हुए हैं। सो पर साडी जिहड़ी सोच है, साडी सोच साडी मानसिकता इत्थे फसी खड़ी है, पिंडां दे विच असीं धड़ां विच फसे होए हैं, भी असीं बादलां वाले हैं, असीं कांग्रेस वाले हैं, पिंडां दे विच भरा भरा दे वैरी बन गए, जे इक भरा बादलां नाल है दूजा कांग्रेस नाल है, सो असीं अपनियां जिहड़ियां भाईचारक सांझां सी उह भी इन्हां लोकां करके खत्म कर लईआं। तुहानूं मैं इक कहानी सुणाऊंगा, इह गीत आया सी पिछे जे कि कामां वाली नहीं कदे भी पंचायत चुनी दी, सुनिया ना बई सारे ने, सुनिया कि नहीं सुनिया, हथ खड़े करो। वो कहानी किन्ने क जानदे भी काम वाली पंचायत का मसला की है, जानदे हो कहानी की है, किसी ने कहानी सुनी है? चलो कहानी मैं सुना दूंगा। कहिंदे इक वारी हंस ते हंसनी सी जिहड़ी ना, वो कदे दूर जा रहे सी जंगल दे विच, ते रात पै गई, जो रात पई तो अपना रात कट्टण दे लई एक रुख एक दरख्त के उत्ते उन्होंने अपना रात नूं बसेरा किया। हंसनी हंस नूं कहिंदी भी हंसा रात बहुत लंबी है, ऐ तां लंघणी नहीं, कोई कहानी सुना। तां हंस ने हंसनी नूं कहानी सुनाई। कहानी सुनाउण तों बाद जिहड़ी उस कहानी का तोड़ा सी ना, वो तोड़ा ने इस गल ते आके भनता कि जेड़े घरां दे उत्तों दी उल्लू लंघ जांदे ने वो घर उजड़ जांदे ने। तां नेड़े उल्लू भी बैठा इक दरख्त दे उत्ते कहानी सुन रहा सी, तां उल्लू ने सोचिया भी यार ये तां बहुत माड़ी गल है, ये तां मेरी बदनामी कर रहा है, इहनूं सबक जरूर सिखाउणा है। जदों तड़के सवेर होई हंस ते हंसनी उड़न लगे ते उल्लू मुरे हो गया। उल्लू हंस नूं कहिंदा भी हंसना आ मेरे घर वाली कित्थे लै के चले आ? उह कहिंदा तेरे घर वाली ने, घर वाली मेरी आ, हंसनी है। उह कहिंदा नहीं नहीं इह मेरे घर वाली है। उह कहिंदा उल्लू दे घर वाली हंसनी किवें हो सकदी आ? हंस कहिंदा उह कहिंदा साडे तां 90% उल्लूआं दे घरे हंसनियां ही बसदियां, जे नहीं यकीन चल पंचायत तो फैसला करा लैंदे आ। हंस कहिंदा ठीक है, हंस नूं यकीन सी भी मैं हंस आ, हंसनी मेरे घर वाली है, ते उल्लू दे घर तो हो ही नहीं सकती। चलो ओह तिन्ने जाने पंचायत कोले चले जांदे आ। पंचायत दे विच घोगड़ सरपंच हुंदा, कां घुग्गियां गटारां तोते चक्की राहे सारे मैंबर हुंदे आ। चलो हंस अपनी गल रखदा, उह कहिंदा जी सरपंच साहब इह जिहड़ी उल्लू रौला पा रहा भी जिहड़ी हंसनी है मेरे घर वाली है, जदों कि मेरे घर वाली है देख लो भी हंसनी है, यह उल्लू दे घर वाली किवें हो सकती है? घोगड़ ने दो मिनट सोचिया, घोगड़ा हक च फैसला सुनाउण लगे ही सी, हले हंस दे नाल कां बैठा सी, कां ने चुंडी बड़ी घोगड़ दे, कहिंदा घोगड़ा रहा ना घोगड़ दा घोगड़, पासे लै गया उत्थों ठा के घोगड़ नूं कां, कहिंदा गलत फैसला ना दे दी, उल्लू दे घरे हंसनी रहूगी, बहुत सोहनी सुनखी आपां भी घरे देख लिया करांगे। तां उत्थे
चलो सारिया गल्लां बातां हो गईआं, पंचायत ने फैसला कीता, घोगड़ ने सरपंच ने फैसला सुनाता। कहिंदा वी हंसा ये जिहड़ी तेरे घर वाली है तेरी घर वाली नहीं है, ये तो उल्लू दे घर वाली है। पंचायत का फैसला हंस नूं सिर मत्थे मलना पैना सी, होर कोई चारा भी नहीं सी बचदा हंस कोले। वह बेचारा निम्मो झाड़ा जिहा होके उड्डण लग्गिया तो उल्लू ने अगे होके फिर घेर लिया। कहिंदा वी हंसा रुक जा, आ लै जा अपनी हंसनी, ये मैं की करनी है। कहना पर तैनू एक गल दसनी चाहना कि घर वो नहीं उजड़ते होंगे जिन्ना घर के उत्तों उल्लू लंघ जाण। कहना घर वो उजड़ते होंगे जेडे अहिजियां पंचायतां चुन लेंदे, अहिजियां सरकारां चुन लेंदे। असी इस पंजाब का उजाड़ा जिहड़ा कीता उत्थों फिर यह गीत बनिया कि कावां वाली कदे नहीं पंचायत चुनी दी। आपां देखदे आ ना पिंडां दे विच आम तौर ते की हुंदा, जे एक बंदा सही भी होवे उहदे कोले चार वोटां होण, दूजा बंदा गलत होवे उहदे कोले पंजाह वोटां होण, तां आम तौर ते पिंडां दीआं पंचायतां जिहदे मगर वध वोटां होंदीआं उहदे हक दी फैसला सुना दिंदीआं होंदीआं। आ साडे लोकां दे किरदार बण गए आ। सो भरावो मसला बहुत गंभीर है, याद रखियो। जे असीं अज भी ना समझे, अज भी ना सोचिआ कि यार कल्लियां जमीनां दी गल नहीं है, यह बहुत महान सभ्यता है, बहुत अमीर विरासत है, बहुत जरखेज धरती है। इत्थे हजारां सिर लगे ने, मना मूही खून डुल्लिया, फिर कितने जाके विरासत कायम हुई है, इहदी नींह सिरजी गई है। पर साडे अज लोग ने जिहड़े वह सिर्फ ते सिर्फ साडे लोकां दी कहानी बादलां तों शुरू हुंदी है ते कांग्रसियां ते आके मुक जांदी है, बदलिया कुछ भी नहीं है इत्थे। मैं तुहानू पुछना चाहुंदा है जिहड़े अज पंजाब नाल वादे कीते जा रहे ने कि सानू असीं 300 यूनिट फ्री दे देंगे, आटा दाल मुफ्त दे देंगे, बसां दा सफर मुफ्त करा देंगे, तुसीं सहमत हो भाई इन्हां गल्लां नाल? दसो ये अंडे ने पंजाब दे? जे पहला इत्थे इक मेरा वीर बोल के गया सी कि गल पंजाब नूं होया कैंसर है ते दवाई तुसीं होर दे रहे हो, मरदा पंजाब रहा। सब तो वड्डा एजेंडा जिहड़ा मैं मन्नदा पंजाब दा कि साडा पाणी खत्म हो रहा पंजाब, कोई बंदा इस गल दे उत्ते चिंता ही नहीं कर रहा, कोई बंदा इस गल ते विचार ही नहीं कर रहा, ना कोई सियासतदान, ना कोई समाजिक, ना कोई धार्मिक, ना पिंडां दे लोक। किन्ना इस एरिए च किन्ना पानी थले, किन्ना किन्ने फुट ते पानी है इत्थे? है जी 150 ते 170 दे पानी आ, 50-50 दीआं मोटरां पाउण लग गए। किन्ना टाइम कहानी होर चलू बई पंजाब दी? खेतीबाड़ी यूनिवर्सिटी दे अंकड़े ने इह कि पंजाब कोले 5-7 सालां दा पानी होर बचिआ, पर कोई भी सरकार ना साडे लोक, साडे लोकां दा हालात ही इह है वी यार मैनू की दिंदा, तू मेरा काम कर, मैनू कुछ दे, मैं तैनू वोट पाउण नूं तैयार है। कोई दूर देसी वाली गल ही है नहीं साडे कोले, कदे सोचदे नहीं असीं। उह कहिंदे हुंदे आ कि जे एक साल की योजना नूं लैके चलदे आ, किसान दा कोई भविख दा प्लान तैयार करदे हो तां फसलां बीजो साल नूं कट लओगे, जे तुहाडी 10 साल की योजना दरख्त लाओ, जे 100 साल की योजना नस्लां पैदा करो, नस्लां पैदा करो। साडे कोले योजना है कि 100 साल नूं, 200 साल नूं, 500 साल नूं साडी जिहड़ी कौम है इह किथे खड़ी होऊगी? अज तां चले जाणा सारिआं ने, पर असीं तां कल नूं की होणा इत्थों तक सीमत आ। हर बंदे ने पैसा मुख रख्या होया। दूजा वड्डा मैं देखदा साडा दुखांत पंजाब दा, पंजाब उजड़ रिहा कि हर पंजाब दा नौजवान बाहर जाणा लोचदा, घरां नूं जिंदे लग रहे हैं। मोगे वालिओ सोडे तां बहुत ज्यादा लोग बाहर चले गए ने ते हुण जा भी रहे ने, कल्ला कल्ला लोकां दे जवाक है। आ जिन्नी नौजवान पनीरी इत्थे बैठी है, दसो भी बांह खड़ी करके किहड़ा नहीं जाणा चाहुंदा कनेडा ते अमरीका? 4-5 सैकड़े बैठे हो। हर बंदा चाहुंदा मैं कनेडा उड जां, मैं अमरीका उड जां, मैं न्यूजीलैंड उड जां, मैं आस्ट्रेलिया चलिया जावां। कोई 30-30, 40-40 लाख रुपया चक्की फिरदे आईलैट्स वालियां कुड़ियां दे मगर,
ठगिया ठुगिया बच जाने बहर जाके फिर रोंदे फिरदे आ जमीना भी बेच बहते है। तुहानू एक गल मैं दस दिना कि जे ये सानू भुलेखा है कि बाहरले मुल्कां दे विच जाके असीं अपनी होंद नू बचा लांगे अपनी पहचान नू बचा लांगे तुहाडी तीजी पीढ़ी वो तुहाडी नहीं रहनी। जड़ां नालों टुट के दरख्त भी खत्म हो जांदे ने जिहड़ा इंसान अपने मूल नालों अपने जड़ां नालों अपनी धरती नालों टुट जांदा है वो खत्म हो जांदा है। सो इस करके बेनती करदा बहुत सोहनी धरती है यार। बहुत बंदे कह दिंदे ने कि यार सिस्टम माड़ा प्रबंध माड़ा है की करके सरकारां माड़ियां ने सरकारां नूं चुणदा कौन है बई। आ देख लियो आही बंदे जिहड़े हुण दिल्ली गए आ जां दिल्ली जांदे आ जां दिल्ली पहलां हुण जाणगे आ दो महीने होर ठहर जाओ ओही डंडे होणगे किसानी वाले मेरिआं दे टंगे होए ते झंडे होणगे बादलां वाले ते जां कांग्रसीआं वाले होणगे कि नहीं होणगे भी दस्सिओ। एक भाई ऐ करदा है पर इहदे लई ना इह देखो आम तौर ते आपां देख रहे हां इत्थे बहुत सज्जण इहो जिहे बैठे होणे आ जिहड़े उह पार्टीआं नाल भी जुड़े होए आ। तुहानूं मैं गल कह के जाऊंगा जदों भी तुहाडे पिंडां दे विच बादल वाले आउण जां कांग्रसी आउण सवाल करिआ करो एक नूं रोकदे आ। आम तौर ते आपां देखदे इक बंदा खड़ा हुंदा ना सवाल करन तुहानूं बिठाउण वाले चार खड़े हो जांदे ने उह कोई नहीं तूं मैनूं दस दी मेरे कोल घरे आ जी मैं हल कर दूं। जाम तौर पर इहदा जी शराबी है दारू दूरू पीती होनी तां बोल गया जां तां कमला जी दिमाग खिल्लिया वा लीडर नूं ऐ कहिंदे हुंदे आ। जो तुसीं 10 20 50 पूरा पिंड उठ के सवाल करोगे फिर तुहाडे सवालों के जवाब नहीं होणे। पहलां भी गल होई कि जिहड़े बादलों की आपां गल करदे आ कि जिहड़े बादल कहिंदे सी कानून सही है सुनी वीडियो कि नहीं सुनी बई सुनी है ना बीबा हरसिमरत बादल भी बोली सुखबीर बादल भी बोलिया प्रकाश सिंह बादल भी बोलिया कि कानून तो बहुत चंगे है जी मोदी साहब ने बड़ा चंगा किया किसानों का यदा एवं साड़ी विरोधी पार्टी वाले है जां चार यूनियन इकट्ठे हुए है ये रल के रौला पा रहे हैं यही गल्लां कहिंदे सी ना अज तख्तियां लैके उत्थे खड़े है लोग सभा मुहरे कि असीं किसानां नाल है। पर साडे मैं लोगों की जमीर देखदा कि वह कांग्रेस और खूनी पंजा जिन्हें साढ़े काल तख्ताते साडे नौजवान हजार मुंडिया का झूठे मुकाबलों के कतल किया गया साडिया नौजवान कुड़िया इज्जत थाणा लुटिया गई को के मारिया सानू जवानी खत्म करती पिंड असी उस कांग्रेस में भी वोटा पाने ना बन सरकार बनाई कि नहीं बनाई दो बारी 2002 च भी बनाई 2017 च भी बनाई ये नहीं पता हुण कहिंदे सिद्धू आ गया फिर बना देनी है ऐ ना हो जाए कि किसी ने बड़ा सोहना लिखिया कहिंदा बदलिया बदलिया कुछ नहीं पजामी की थां ते सलवार आई है कैप्टन पजामी पाउंदा सिद्धू सलवार पाउंदा। सो मैं तुहानूं पुछना चाहुंदा कि फिर असीं हमेशा एक गल एक ठोक के कहिंदे आ कि असीं अणखां वाले आ असीं गैरतां वाले आ असीं जमीरां वाले आ असीं जिउंदे सिरां वाले आ किथे हुंदे ने बई उदों जिउंदे सिर जिउंदियां जमीरां साडियां जदों असीं इहनां लोकां दे ढहे चढ़ के इहनां लोकां नूं एमएलए बना के मंत्री बना के उत्थे भेजदे आ। दूजा सवाल पुछ लो बादल नूं गुरु ग्रंथ साहिब दी बेअदबी होई बहबल कलां दे विच गोली चलाई गई किहने चलाई बई कोई इंसाफ अज तक नहीं मिलिया वह एक वोट मुद्दा बन गया उहदे उत्ते वोटां दा पहला भी 17 दे विच भी उहनूं वोट मुद्दा बना के वोटां लगियां गईयां हुण 22 दे विच भी वोट मुद्दा बना के वोटां लगियां जाणगियां। पिंड पिंड चिट्टा बिकदा है कल्ले कल्ले मामा दे पुत्त है घर उजड़ रहे हैं लोकां दे दसो किहड़ा पिंड इत्थे चिट्टा नहीं बिकदा पंजाब दा थोड़े पिंड दे हालात दसो की आ बिकदा ना ते पंजाब दा पौने 13,000 पिंडा हर पिंड हर शहर की कहानी है। शरेआम पुलिस नूं पता हुंदा वी फलाना बंदा बेचदा कित्थों लिआउंदा है दिल्लियों लिआउंदा है अगे सप्लाई किवें करदा किन्ने बंदे रखे होए ने भी अरी तां मैं लिस्टां बना बना के भेज चुके एसटीएफ नूं कोई कार्रवाई नहीं तुसीं अज फोन कर दिओ थाने किसे ने लैले वी साडे पिंड जी फलाना बंदा चिट्टा बेचदा कोई कार्रवाई नहीं यार की करगे सारे ही बेची जांदे ने
जाने के यह एक तरह की नस्ल खुशी है। चट्टा जरा जा नशा कोई भी पंजाब दे बच्चे वरत रहा है वह कोई आम वरतारा नहीं है। उन्होंने देखा कि हक मंगने वाली कौम है, बगावत करने वाली कौम है, लड़न वाली कौम है, संघर्षी कौम है, इन खत्म किवें करना है। वो कहते लोड़ ही चिट्टे ते ला दिओ। चिट्टा हुण आम जी गल है, मैं तुहाडे सामने खड़ा, जे मैं चिट्टा पीण वाला हुंदा, मैं गोलियां खाण वाला हुंदा, मैं थोड़े कोले आके गल्लां थोड़ी करदा। मैं देखना सी मेरे को चिट्टा मुक गया, कल नूं एटीएम किवें भरना है, घुरा जांदा बंदा किवें लुटना है, जां घर दे भांडे चक के किवें बेचणे आ, पैसा किवें इकट्ठा करना। इह किन्ने सवाल ने आ कांग्रसियां अगे वी देख लो। हुण आ की होणी है कहानी तुसीं देख लिओ। हुण पता की है सारा जिहड़ा मुद्दा है वो इस गल ते घुमा देणगे वी देखो जी कैप्टन ने सहुं खाधी सीगी गुटका साहब हथ च फड़ के, कैप्टन अपने वादिआं दे पूरा नहीं उतरिआ, कैप्टन पासे करता सिद्धू अगे लिआंदा। वो सिद्धू कदे राधे मारे पर डिगी जांदा हुंदा जाके देखिआ ना, वो कहिंदा राबी इत्थे बैठा है, कदे आशा राम दे बैठा हुंदा, कदे लंबू दे पैरां डिगदा हुंदा। लंबू जाणदे लंबू फिल्म वाला अमिताभ बच्चन जिहड़ा 84 च कहिंदा सी खून का बदला खून, इन सिखणों को मारो, उहदे पैरां डिग के सिद्धू पता की बोलदा हुंदा, कहिंदा थोड़े दर्शन करके 100 तीर्थ स्थानां दे मैनूं दर्शन हो गए। कदे कहिंदा कांग्रेस मुन्नी नालों वध बदनाम है, अज उही कांग्रेस नूं मां कही जांदा, कदे बीजेपी दे गुण गाई जांदा हुंदा। कोई बंदा इक थां दा खड़े आ ते साडे लोग थोड़े इत्थे मोगे आया सी, ना जलंधर आया जदे मोगे दा खैर वाहवा तुसीं चंगा स्वागत कीता, आ इत्थे जे जलंधर आया लोकां ने गेट ते लग्गा सी दरवाजा, जा लोकां नूं दरवाजा तोड़ता धक्के नाल। इन्नी लोक यार मैं कहिंदा हद दर्जे तक साडे लोक इहदे चापलूस बण गए, फिर उत्तों दी होर डिगदे आ। किन्ना किन्ना लोकां ने पैरां च डिगदे हो, जिहड़े गदार लोक ने, जिहड़े इस धरती दे गदार ने, इस धरती दे कातल ने, जिहड़े चोर लोक ने, लटेरे लोक ने, जिन्हां ने पंजाब इस पावे नूं पहुंचाता, असीं उहनां दे पैरां थलाउणे फिरदे हुंदे आ। आ तुसीं देख लिओ थोड़े पिंड 'च आउणगे हुण, पहली गल तां मूहरे मूहरे भज्जे फिरदे आ, कोई तप्पड़ बछाउंदा फिरदा, कोई स्पीकर लाई जांदा, कोई दरियां बछाई जांदा, कोई होका दिंदा फिरदा, कोई घर सुनेह दिंदा फिरदा, ओए आ जाओ भाई फलाने ने आउणा, फलाने ने आउणा, फिर सोफे ला लैंदे इत्थे, जे इत्थे लीडर बैठा हुंदा नाल चाह जी उहनूं पी लै, कप फड़ाउंदे हुंदे आ, चाह आप वी पी लैंदा, उहनूं पी लै नाल नेड़े खड़े, ऐ पता नहीं कहदे पता नहीं गल की हुंदी आ कन्न 'च, नाल दे नूं कहिंदा वी फोटो खिच ली, उह फोटो खिच लैंदा, उहनूं घरे ला लैंदा वड्डी बणा के, देखण नूं लगदे बहुत नेड़े आ भाई लीडर दे बंदा। बाली लंबी चौड़ी कहानी नहीं है साडी कोई, भी असीं कोई नौकरियां दी गल करनी है, कोई पंजाब नूं बचाउण दी गल करनी है, कोई रुजगार दी गल करनी है। सानूं तां बस इन्ना है भी न्यालिआं दा ठाणा पैंदा, बस जदों साडी सरकार आ गई थानेदार सानूं खड़ा होके फतेह बुलावे ते गिआं नूं चाह पाणी पुछ ले, जिहड़ा कोई बंदा फड़िया होया माड़े मोटे केस 'च साडे किसे नूं छड्ड दे, बस इन्ने 'च असीं बागो बाग हुंदे आ। अज्जों गांह साडी कहानी है ही नहीं, कदे सोचे ही नहीं असीं कि पंजाब दे हालात की बनाते। 3 लाख करोड़ का कर्जा पंजाब दे सिर ते, ते 20,000 करोड़ रुपया हर साल ब्याज भरदे आ आपां सेंटर सरकार कोले, ते 50,000 करोड़ रुपया सालाना आमदन है पंजाब नूं सारे टैक्स टूक्स इकट्ठे करके। कोई अंडा है भी 3 लाख करोड़ का कर्जा किवें तारे जाऊगा भाई, जिहड़ी बाहर भज रही जवानी है इहनूं रुजगार किवें दित्ते जाणगे, किसी एजेंडे ते नहीं, कोई ब्लू प्रिंट नहीं है इन्हां कोले। सो इस करके सानू आ सोचण दी लोड़ है, फैसला तुसीं करना है कि किहड़े बंदिआं नूं चुनना है, चंगिआं नूं चुनना, माड़िआं नूं चुनना है, ठग्गां नूं चोरां नूं चुनना है। है तां वैसे जे देखो राजनीति दे विच हुंदे सारे ही चोर आ, इह गल स्पष्ट आ, साफ सुथरा है नहीं इत्थे कोई भुलेखा सानू। हाँ इन्ना कु हुंदा वी इक बाहला वड्डा चोर है ते इक थोड़ा मोटा घट हुंदा, पर फर्क है इन्ना। जे सानू ऐ लगदा बड़ा दुध धोता बंदा आजूगा तो भुल जाओ, वह बंदे नहीं आ सकते, जे आउणगे तो चल नहीं सकते लोगों के नाल। पहली गल सच्चे बंदे का जमाना ही नहीं रहा इत्थे, कोई तुसीं देख लो पिंड दे विच कोई सच्चा बंदा मूंह ते गल करन वाला कोरा बंदा है, सारा पिंड उहदे विरुद्ध होया होया। जिहड़ा बंदा गप मारन वाला, लारे मार लाउण वाला, मोमो ठगणियां गल्लां करन वाला, पिंड वाले नाल हुंदे ने उहदे,
ਵੀ ਆਹ ਬੰਦਾ ਚੰਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸੱਚੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਭਰਾਵੋ ਜਵਾਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਅਖੀਰ ਤੇ ਗੱਲ ਨਿਬੇੜੂੰਗਾ ਆਪਣੀ। ਅੱਜ 14 ਅਗਸਤ ਹੈ। 14 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਇਹ ਉਹ ਦਿਨ ਨੇ 14 ਅਗਸਤ 15 ਅਗਸਤ ਜਦੋਂ ਇਸ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਉਜਾੜਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਇਹ ਗੱਲ ਚੇਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਉਜੜਿਆ ਸੀ, ਪੰਜਾਬ ਵੱਢਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਪੰਜਾਬ ਟੁੱਕਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ 2 ਟੋਟੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸੀ। ਇੱਕ ਉੱਧਰ ਰਹਿ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ ਲਹਿੰਦੇ ਚ, ਇੱਕ ਚੜ੍ਹਦੇ ਚ ਪੰਜਾਬ ਰਹਿ ਗਿਆ। 10 ਲੱਖ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਗਈਆਂ ਸੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਆਪ ਨੂੰ ਲੁੱਟੀ ਗਈ ਸੀ, ਦੁੱਧ ਚੋਂਦੇ ਜਵਾਕ ਤੱਕ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸੀ। ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਵਾਹਦ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਇਹ ਉਜਾੜਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਉਜਾੜਾ ਸੀ 47 ਦਾ। ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਨੇ 15 ਅਗਸਤ ਨੂੰ, ਭੰਗੜੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਠਿਆਈਆਂ ਵੰਡਦੇ ਨੇ, ਵਧਾਈਆਂ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਚੇਤੇ ਰੱਖਿਓ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੁਖਾਂਤ ਸਾਡੇ 14-15 ਆ ਜਿੰਨੇ ਆ ਦਿਨ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੱਟ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਮਾਰੀ ਗਈ ਸੀ। 47 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਵੱਢਿਆ ਟੁੱਕਿਆ, ਸਾਡੇ ਪਾਣੀ ਵੰਡੇ ਗਏ, ਸਾਡੀ ਬੋਲੀ ਵੰਡੀ ਗਈ, ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਵੰਡੇ ਗਏ, ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਵੰਡੀ ਗਈ, ਸਾਡੇ ਦਰਿਆ ਵੰਡੇ ਗਏ, ਸਾਡਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਤਾਰ ਤਾਰ ਹੋਇਆ, ਸਾਡਾ ਕਤਲੇਆਮ ਹੋਇਆ। ਫਿਰ 66 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਫਿਰ ਵੱਢਿਆ ਟੁੱਕਿਆ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਵੱਢੇ ਟੁੱਕਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਤਿਆਰ ਖੜਿਆ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸਾਡੇ ਬੂਹੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ, ਹੁਣ ਵੀ ਨਾ ਸੰਭਲੇ, ਹੁਣ ਵੀ ਨਾ ਸਮਝੇ। ਤਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਨੇ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਾਡੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਹਨਤਾਂ ਪਾਇਆ ਕਰਨੀਆਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੱਡ ਵਡੇਰੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਇਨਸਾਨ ਸੀ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੱਬਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦਾ ਸੀ, ਨੱਪਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਕਿਉਂ ਵੜ ਕੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ? ਇਨਸਾਨ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦਾ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹ ਸਫਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲੇਖੇ ਲੱਗੇ, ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੇ ਲੇਖੇ ਲੱਗੇ, ਆਪਣੀ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਦੇ ਲੇਖੇ ਲੱਗੇ। ਸੋ ਨੌਜਵਾਨੋ, ਪੰਜਾਬੀਓ, ਇਹ ਪਰਨ ਕਰਕੇ ਜਾਇਓ, ਇਹ ਸੰਕਲਪ ਲੈ ਕੇ ਜਾਇਓ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਪੈਣ ਵੇਲੇ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣ ਲਿਓ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਪੈਣ ਵੇਲੇ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਘੁਮਾਇਆ ਕਰੋ ਕਿ ਸਾਡਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਕੌਣ ਹੈ, ਹਮਲਾਵਰ ਕੌਣ ਆ, ਹਮਲਾ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੇ ਹਮਲਾ ਸਾਡੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਪੱਖਾਂ ਤੇ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਹਮਲੇ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਕਿਵੇਂ। ਤੜਕੇ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਦੇ ਸਾਰ ਫਿਰ ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਚੇਤਿਆਂ 'ਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਯਾਦ ਕਰਿਆ ਕਰੋ 2 ਵਕਤ 2 ਵੇਲੇ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਬਚੂਗਾ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਸੁੱਤੇ ਰਹੇ, ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਚੈਟਾਂ 'ਚ ਫਸੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਰਿਹਾ ਕਈ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਗਰਾਊਂਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਰੌਣਕਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਹੱਥ ਨੇ ਮੁੰਡੇ ਕੋਈ ਕ੍ਰਿਕਟ ਖੇਡੀ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਕਬੱਡੀ ਖੇਡੀ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਫੁੱਟਬਾਲ ਖੇਡੀ ਜਾਂਦਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੌਣਕਾਂ ਹੀ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਗਰਾਊਂਡਾਂ 'ਚੋਂ। ਆ ਮੁੰਡੇ ਆ ਚੈਟਾਂ ਜੁੱਟਾਂ 'ਤੇ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਗਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨਚਾਰਾਂ ਮਗਰ ਇੰਨਾ ਮਗਰ ਜੁੱਤੀ ਜੁੱਤੀ ਹੋਈ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਫਲਾਣੇ ਦੇ ਫੈਨ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਫਲਾਣੇ ਦੇ ਫੈਨ ਹੈ, ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਐਂ ਕਿਵੇਂ ਕਹੇਗਾ, ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਐਂ ਕਿਵੇਂ ਕਹੇਗਾ। ਅਸਲ ਜਿਹਦੇ ਫੈਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਅਸਲ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦ, ਸਾਡੇ ਯੋਧੇ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਖਾਤਰ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕਰਕੇ ਗਏ, ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਬਾਰ ਕੇ ਗਏ, ਸਾਨੂੰ ਜਿਉਂਦਾ ਰੱਖਣ ਖਾਤਰ। ਉਹ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ। ਗਾਇਕਾਂ ਬਾਰੇ ਸਾਰੀ ਜਵਾਨੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਆ, ਲੜਦੇ ਪੂਰਾ ਮਾਮਾ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਗੰਦੀਆਂ ਗੰਦੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫੇਸਬੁੱਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕੱਢਦੇ ਆ। ਸੋ ਭਰਾਵੋ, ਇਹ ਨਚਾਰ, ਇਹ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਸਾਡੇ ਹੀਰੋ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਨੌਜਵਾਨੋ, ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਦੱਸਿਓ, ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਹੈਗੀ ਪਿੰਡ 'ਚ? ਹੈ, ਲੈ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਨਾਂ ਵਾਲਾ 700-800 ਪਿੰਡ 'ਚ ਗੇੜਾ ਮਾਰ ਚੁੱਕਿਆ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੌਰਾਨ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ 50 ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ। 50 ਵੀ ਮੈਂ ਵੱਧ ਕਹਿ ਗਿਆ ਹੋਊਗਾ, 30 ਪਿੰਡ ਮਸਾਂ ਹੋਣੇ, ਠੇਕੇ ਹੋਣਗੇ ਵਾਧੂ, ਹੈ ਨਾ, ਠੇਕਾ ਬ੍ਰਾਂਚ ਵਾਧੂ ਹੈ, ਚੱਟਾ ਵਾਧੂ ਮਿਲੀ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਜਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਨੌਜਵਾਨੋ, ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ ਜੁੜੋ, ਕਿਤਾਬਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੋ। ਜਦੋਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਚੇਟਕ ਲੱਗਦੀ, ਇੱਕ ਚਿਣਕ ਜਾਗਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਸੂਰਮਿਆਂ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹੀ ਰੱਖਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਯੋਧਿਆਂ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹੀਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਬਾਰੇ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹੀਦਾ ਨਾ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਖੂਨ ਖੌਲਦਾ, ਫਿਰ ਅੰਦਰੋਂ ਕੁਛ ਕਰਨ ਨੂੰ ਮਨ ਕਰਦਾ, ਜਜ਼ਬਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਜਨੂਨ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਜੋਸ਼ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਰਸ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ 1.25 ਲੱਖ ਨਾਲ ਲੜ ਗਏ। ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ? ਉਹ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚੋਂ, ਇਤਿਹਾਸ 'ਚੋਂ।
पर असी तो इतिहास किताबों ना जुड़न की बजाए कले मोबाइलों ना जुड़ के बह गए। साड़ियां माइया बैठिया ने बीबिया बैठिया ने इन्होंने भी हालात बने खड़े है कि घरे जवाक काम नहीं कर देंगे उन्होंने चाके कार्टून ला दिंदिया ने या लै तू कार्टून देखी जा सो जवाक कार्टून च फसे बैठे है। अगे साड़िया मावं बच्चों इतिहास न जोड़ दया दसदिया वो गल्लां दूर चलिया गई। सो जे पंजाब ने बचना अपने अतीत नाल जुड़ना पैना इतिहास नाल जुड़ना पैना अपने जड़ां नाल जुड़ना पैना चौंदे वसदे रहो दिल्ली वाल चाले तो सुख नहीं पाओगे। लो भी इन्होंने ना जकारा लाओ ये बाई थोड़े पिंड वाले कहिंदे भी हुण असीं दिल्ली लैके जावांगे काफला तुसीं भाई किन्ने दिनां बाद जाया करोगे बारी बन के जाओगे किवें जाओगे बारी बन के जाओगे बस ठीक है लैंदा नौ देख जकारा लावांगे बोले सोनिहा जकारे वाले बाह खड़िया करने वाले जाओगे कि नाल साथ दोगे कि नहीं दोगे हाथ खड़े करो फिर पक्की गल है ये लड़ाई छोटी साहब की अपनी भरावो ज्यौदे वसदे रहो धन्यवाद थोड़ा सारे का बहुत लंबा समा तुम बैठे वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतह।